ये है गाइस कंप्रेसर, और ये काम आता है पेपर लेने में। ऐसा ही कंप्रेसर एक साइड और होता है जो बॉटम में काम आता है। ये इसकी नली है, पॉइंट पे वापस लगा दी। और ये देखो यार, इसमें 1.3 वाला ये लगा रखा है, जो इसमें 2 नली निकली हुई है, जो एक ये कंट्रोलर में आता है। ये है इसका कंट्रोलर। ये ख़राब हो जाता है तो भाई बहुत ज़्यादा परेशान करता है ये मशीन। और ये देखो, ये दूसरी नली है जो इसमें आती है, जिसके ऊपर वापस 2.1 वाले पॉइंट लगे हुए हैं। उसमें 2 मुंह निकल के इसमें दोनों नली में लगे हुए पाइप में, ताकि ऊपर वैक्यूम रबड़ से लगा सकते हैं पेपर ले सकते। ये वैक्यूम रबड़ है, इसकी